नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संदीप तिवारी आज आपको जो देश के सभी हिस्सों में लगातार तेज़ी से फैल रहा एक वायरस H3N2 है उसके बारे में जानकारी देने जा रहा हूं, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है। बदलते मौसम के साथ ये वायरस बहुत ही तेज़ी से वायुमंडल में फैल रहा है और लोगों के फेफड़ों में जा कर के उनको सांस लेने में दिक्कत, खांसी, बुखार, जुखाम ये लक्षण पैदा कर रहा है। ये वायरस कोरोना नहीं है, लेकिन कोरोना के कुछ लक्षण इसमें पाए जाते हैं। हर साल कोई ना कोई संक्रमण फैलता है, तो इस साल ये मौसम बदलाव में H3N2 नाम से ये वायरस है, जो कि सीधा फेफड़ों पे प्रभाव करता है। इसमें हमें विशेष रूप से बचाव के तरीकों पर ध्यान देने की आवश्यकता रहेगी। मास्क के बिना सार्वजनिक स्थानों पर ना जाएं। छींक आने पर चेहरे को रुमाल या टिश्यू पेपर से ढकें और टिश्यू पेपर इस्तेमाल करने के बाद इधर उधर ना फेंकें, डस्टबिन में डालें। परिवार में किसी को खांसी है या तेज़ बुखार होने पर कमरे में अलग उनको रखें। बच्चे, बुजुर्ग या जिन्हें पुरानी कोई बीमारी है उनको इस वायरस संक्रमण होने वाले व्यक्ति से थोड़ा दूरी बना के रखें। किसी भी तरह का लक्षण नज़र आने पर खुद इलाज ना करें, डॉक्टरी सलाह लें। गर्म जल का सेवन करें, उसमें थोड़ा हल्दी डाल करके सुबह शाम पिएं और काढ़ा बना करके दालचीनी, तुलसी, काली मिर्च, अदरक वगैरह डाल के काढ़ा बनाएं, सुबह शाम काढ़े का सेवन करें। और एंटीबायोटिक इसमें ज़्यादा ना लें, क्योंकि एंटीबायोटिक से संक्रमण अंदर ही इकट्ठा होता है, ना वो बाहर निकल पा रहा है और ना पूर्ण रूप से रोगी इसमें ठीक हो पा रहा है। इसलिए विशेष सूचना है कि H3N2 के लक्षण पाए जाने पर तुरंत डॉक्टरी सलाह लें। धन्यवाद।